अस्सलाम वालेकुम जी। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से पंजाब पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल इस तरह की है कि हर बंदा कश्मकश में है, हर बंदा खौफो हरास में है कि क्या बनेगा, आने वाला दिन, आने वाली रात कैसी होगी। जैसा कि मैं रावी टूल प्लाजा, आप देख सकते हैं कि साथ ही रावी टूल प्लाजा है, ये बाबू साहबों के साथ ही नीचे ये बदनों गाँव और साथ ही ये कटारबंद की आबादी है। आप देख सकते हैं कि लोग जिनके वहाँ पे डेरे थे, वो पीछे आप कैमरामैन आपको दिखाए, वो सामने डेरे नज़र आ रहे हैं। ये लोग वहाँ से अपने जानवर लेकर ऊपर सेफ जगह में आ गए हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने फैमिलियों के साथ, बच्चों के साथ मोटरवे के ऊपर आके बैठे हुए हैं। अल्लाह ताला माफ़ करे जी, ये सूरत हाल इतनी ख़तरनाक होती जा रही है, कुछ समझ नहीं आ रही कि आने वाला दिन, आने वाला अगला एक घंटा किस तरह का होगा। आप लोगों से दरख्वास्त है कि जो भी बंदे इस रावी की जद में आ चुके हैं या जो ये मेरी वीडियो देख रहे हैं, जो बंदे इस रावी के पेट में जो अरसा 10 साल 15 साल से ये अपनी ज़मीन बोझ के बैठे हुए थे, अपने डेरे, अपनी घर बार बना के इस दरियाओं में बैठे हुए थे, उनसे गुजारिश है कि आप लोग खुदारा यहाँ से इस दरिया रावी के पेट को खाली कर दें, इससे ज़रा दूर सेफ इलाके में चले जाएं ताकि आपका जानी नुकसान ना हो। माली नुकसान तो पूरा हो जाएगा, अगर ज़िंदगी रही अल्लाह के हुक्म से वो पूरा हो जाएगा, लेकिन अगर जान चलेगी तो वो नुकसान पूरा नहीं हो सकता। सुनने में आ रहा है कि जी आज से 30 साल पहले इस तरह का सैलाब आया था, जो कि अब दोबारा उसी शक्ल में जो फिर आया है। कोई बंदा कह रहा है 27 साल बाद आया, कोई कह रहा है 30 साल बाद आया। ये तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है, या जो उस वक़्त के लोग हैं ज़िंदा हैं वो बता सकते हैं कि उस वक़्त क्या सूरत हाल थी। लिहाजा इस पानी को देख के, ये सामने आप देख रहे हैं, ये पानी इस तरफ बढ़ता जा रहा है, जहाँ पर ये पार्क व्यू सोसाइटी भी इसी के अंदर आ चुकी है, और थीम पार्क जो ने 2-2 लाख रुपया लेके हर बंदे को दे दिया कि लो जी 5 महल्ले का घर तुम्हारा, वो तो पैसे कमा के एक साइड पे हो गया। लेकिन मेरे भाई, इस पानी में डूब तो आप लोग गए हो ना गरीब, कैसे आप लोगों का नुकसान पूरा होगा, कैसे आप लोगों का उजाला होगा। ये अल्लाह ही करे तो आपकी भलाई कर सकता है, इंसान के बस की बात नहीं है। मैं दुआ कहूँ कि अल्लाह ताला हर किसी को, हर मुसलमान को इस आफात से, इस अजाब से बचाए। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों पर अपना रहम करे, और जो साहिब हैसियत हैं, साहिब तौफीक है, जिनको अल्लाह ताला ने दिया है, मेरी गुजारिश है कि आप लोग इन गरीबों का सहारा बने, इनके पास जाएंगे, क्योंकि ये लोग अपने घरों को छोड़कर बाहर लावारसों की तरह आकर बैठ गए हैं। अल्लाह बेहतर जानता है कि उनके पास एक टाइम खाने के लिए भी कुछ खाना है या नहीं है। लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश है, खुदारा उनके पास जाएं, उनका कुछ ना सही उनको एक टाइम का खाना तो दें जाके, ताकि वो अपना पेट भर सकें। शुक्रिया।